मुलाकात आ चुकी है। हे गाइस, व्हाट्स अप, वेलकम बैक इन माय वीडियो एंड बैक से 3D गेम आप सभी का स्वागत है हमारी गाइस एक और काफी कमाल धमाल की नई वीडियो में। एंड भाई आज वीडियो में आप सभी को भाई न्यू अपडेट के कुछ और अमेजिंग कोड्स के बारे में बताने वाले हैं। तो देखो भाई, जैसे कि आप सबको पता है रोहित भाई ने नया बिग वाला मॉन्स्टर ऐड कर दिया है। जैसे कि भाई मैंने कल वाली वीडियो में आप सबको बताया था भाई किंग कॉन्ग या गॉडजिला में से कोई ना कोई एक एनिमल तो आएगा। तो देखो भाई, रोहित भाई ने गॉडजिला किंग कॉन्ग तो नहीं किया, पर उनकी तरह उनकी जैसे दिखने वाला एक बड़ा सा मॉन्स्टर मैंने ऐड कर दिया है, जो कि लिटरली वो साइज में काफी बड़ा है ना। मैं आपको बता रहा हूं क्या लगा आपको फोटो देखो इनका और ये बहुत ही ज्यादा बड़े साइज में। और एक और खासियत बात गाइस, ये आपको सिर्फ तभी मारेंगे जब आप सभी इनको मारोगे। हाँ गाइस, ये आपको सिर्फ तभी मारेंगे भाई जब आप सभी इनको एक आध गोली से गोली चला दोगे इनके ऊपर। एंड एक और चीज, ये है ना भाई अपने पंच से मारता है, यानी कि अपने मुक्के से गाइस हमको मारता है यार। ये बहुत ही खतरनाक है। जैसे कि भाई सामने आप सब देख पा रहे हो इसको, अब मैंने इसको मार दिया एक गोली, अभी मेरे पास आ रहा है भाग भाग कर एंड देखने मेरे को पंच देगा। ये दिया पंच भाई, एक पंच में याद ही रहा है। अरे नहीं भाई, मर गया। ओ भाई, पावर देख रहे हो गाइस आप सभी मॉन्स्टर्स और गाइस अपने उनके पंच में लिटरली गाइस ये सबसे खतरनाक है। एंड आज की संडे स्पेशल वीडियो में मैं आपसे बताने वाला हूँ आप सभी फोर्स कोड से बस कैसे ले सकते हो एंड और ज्यादा कोड से न्यू ट्रैक्टर कैसे ले सकते हो, साथ ही साथ में और क्या क्या चीजें आप सबको देखने को मिलने वाली है। पर उससे पहले आज की वीडियो में हम करने वाले हैं अब तक का सबसे अनबिलीवेबल वाला चैलेंज, यानी कि डायनासोर वर्सेस मॉन्स्टर्स। ये वाला चैलेंज सबसे खतरनाक होगा, दुनिया का सबसे खतरनाक चैलेंज है, क्योंकि आपने देखा अपने मॉन्स्टर्स की पावर कितनी ज्यादा खतरनाक है, और उसी तरीके से अपने डायनासोर है उनकी पावर भी काफी खतरनाक है। बराबर गाइस, आर यू एक्साइटेड? चलो भाई स्टार्ट करते हैं। ये सबसे खतरनाक चैलेंज है, बिल्कुल मिस मत करना। इसके बाद आपको बताऊंगा आपने बस कैसे ले सकते हो, उसका लिंक क्या है, सब कुछ देने वाला वीडियो एंड कमेंट करके लाइक करके अपने चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सबसे पहले 52 वाला गेम में डायनासोर डाल दूंगा के स्पाइस और अब मैं ऑन कर दूंगा अपना अटैक मोड। ये मैंने ऑन कर लिया अटैक, ठीक है। अटैक मैं डाल दिया टारगेट मोड ऑन। अब मैं फटाफट से एक क्या भाई अपना वो स्पॉन कर लेते हैं मॉन्स्टर। ये मैंने स्पॉन कर लिया मॉन्स्टर एंड ये मैंने डाली बंदूक एंड इसको मैंने मार दी एक दो गोली। अब गाइस अपना डायनासोर आएगा और इस मॉन्स्टर को मारेगा। लेट्स सी, देखते हैं इस मॉन्स्टर कितनी बार मरता है। ओके, डायनासोर ने काटना शुरू कर दिया मॉन्स्टर को एंड मॉन्स्टर को कुछ भी नहीं हो रहा है। ओह माय गॉड भाई, ये क्या हो रहा है यार, डायनासोर मॉन्स्टर को मार नहीं पा रहा है। 1 घंटा हो गया भाई, मतलब ओ फाइनली अब तक मारा मॉन्स्टर। भाई मॉन्स्टर में कितनी ज्यादा पावर है, डायनासोर को मार नहीं पा रहा है, बहुत देर बाद जाके मारा भाई। अब मैंने ये वाला मॉन्स्टर डाल दिया एंड अब डायनासोर आएगा भागा भागा एंड अब देखते हैं क्या होता है भाई, ठीक है। ये देखो डायनासोर आता है एंड डायनासोर ने काटना शुरू कर दिया मॉन्स्टर को, देखते हैं क्या होता है। ओके भाई, कितनी देर से काट रहा है डायनासोर, अभी तक मॉन्स्टर नहीं मरा है एंड फाइनली अब थोड़ी देर में मरने वाला होगा भाई। लिटरली में गाइस डायनासोर गाइस यार बहुत कम पावरफुल है, मॉन्स्टर जो है ना वो ज्यादा पावरफुल को लग रहा है। हां भाई, मॉन्स्टर को अपने ज्यादा पावरफुल लग रहा है यार। काश रोड डायनासोर मोड डाल दिया तो हम मॉन्स्टर के थ्रू किसी और को बिठा पाते यार इस तरीके से। मैं लड़की की तरह मारूंगा तो मॉन्स्टर जाके लड़की को मारता, पर यार नहीं यार, इस डायनासोर में टाइम चला है। अगर आप सभी चाहते हो टारगेट मोड ऑन की बात अपना मॉन्स्टर भी माने तो आप सीधे से कमेंट सेक्शन में बता दो भाई फटाफट से, ठीक है। और जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया, अगर वीडियो को लाइक करके चैनल को भाई अभी सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। एंड भाई ये देखो यार भाई, लिटरली में मॉन्स्टर में पावर है भाई। स्टैचू कैसे बना सकते हो, मॉन्स्टर को स्टैचू बनाने के लिए सिंपली आपको एक मॉन्स्टर को स्पॉन करना है, फिर उसको थोड़ी दूर जाने देना है, थोड़ी दूर वो जाए आपको फिर एक गोली मार उसको वापस बुला लेना है कुछ इस तरीके से। अरे पहले अटैक ऑफ करना पड़ेगा भाई, ठीक है। मैं फटाफट अटैक ऑफ कर देते हैं तो मैं डालता हूं अटैक ऑफ एंड मोड से टारगेट मोड ऑफ हो जाए। अब आप सबको अपने मॉन्स्टर को स्टैचू बनाने के लिए एक मॉन्स्टर स्पॉन करना है। मॉन्स्टर स्पॉन करने के बाद वो भाई थोड़ा दूर जाने देगा, फिर थोड़ा दूर जाने देना, फिर उसके बाद आप सबको एक गोली मार देना तो वापस लौट आएगा। अब फटाफट एक आरपीजी को स्पॉन करना एंड सीधा एक आरपीजी मारना, बस ये देखो हो गया भाई काम, ठीक है। अब ये ऐसा लगता है स्टैचू बन गया बिल्कुल भाई जाने से। और ये देखो क्योंकि तो सॉलिड नहीं होगा भाई, स्टार पानी से बचा सकते हैं। ये देखो भाई, लेट्स गो भाई, काफी खतरनाक है भाई ये वॉइस में। एंड और चीज करने के लिए एक और मॉन्स्टर डालना, वो भी गाइस आप करने वाला फोर्थ वाले कोड से एंड मोस्ट प्रोबेबली या तो वो बस होगी या तो भाई वो ट्रैक्टर होगा। हाँ गाइस, इन दोनों में से होने वाले देखो ऐसे तो मैंने कहा था थर्ड वाला कोड बस का होगा, पर रोहित भाई ने गाइस सोचा भाई कोई एनिमल ऐड कर देते हैं। एंड मैंने भी भाई कहा था आपसे कल वाली वीडियो में कि बहुत टाइम हो गया अपने गेम के अंदर रोहित बढ़िया से भाई अपना एनिमल नहीं आया है, तो गाइस फाइनली भाई अब वो एनिमल भी आ चुका है, यानी कि मॉन्स्टर आ चुका है यार। अब तो ये काफी खतरनाक मॉन्स्टर है वो भी, ठीक है। तो अपना गाइस एनिमल तो ऐड हो गया। अब बात ये गाइस अपने न्यू व्हीकल्स की, और साथ
साथ मैं एक और गुड न्यूज मैं आप सबको सुना देता हूँ। तो गाइस गुड न्यूज ये है कि अपने गेम के अंदर जो 20 तक कोड्स देखने को मिलेंगे ना, उन 20 कोड्स में 20 नई नई चीजें आने वाली हैं। तो ये आप सबके लिए गाइस काफी ज्यादा बड़ी गुड न्यूज है। देखो पहले मेरे को लगा था भाई कुछ कार्स के जो अपने गेम में ना ऑलरेडी कार एग्जिस्ट करती हैं उनके कोड्स होंगे, पर नहीं, आप सभी को न्यू अपडेट के अंदर जो 20 कोड्स देखने को मिलेंगे उसमें 20 की 20 न्यू व्हीकल्स देखने को मिलेंगे यार। जैसे भाई पहले डालने पे केजीएफ बाइक आती है, सेकंड डालने पे टेंजो आती है, थर्ड डालने पे अपना मॉन्स्टर आ गए, फोर्थ डालने पे बस आएगी, फिर ट्रैक्टर भी आएगा, फिर उसके बाद आपसे भी जो नई नई चीजों की डिमांड करते हो वो भी चीज आएंगी। तो 20 नई चीज अपने गेम के अंदर ऐड होंगी। तो टेंशन आपसे भी बिल्कुल भी लो मत यार, मजे करो, क्योंकि न्यू अपडेट में बहुत सारी तरह की चीजें आने वाली है यार, ठीक है। और एक तरह मुझे लग रहा है 100% आपसे पूरी बस देखने को मिल जाएगी। इसी बात का आपसे क्या करना है, वीडियो को करना लाइक, चैनल को करना है सब्सक्राइब। हां भाई जिसने भी जाकर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी कभी जाओ। तो भाई ये लास्ट से कैसे हम बात कर लेते हैं अपने गेम के अंदर न्यू भाई सबसे खतरनाक चीज के बारे में, जो कि भाई फार्मूला F1 कार। हां भाई आप सबको फार्मूला F1 कार गाइस अपने इंडियन बाइक शायद 3D गेम के अंदर इस बार देखने को मिल सकती है कोड्स में। हां गाइस 99% चांसेस है आप सबको भाई न्यू फार्मूला F1 कार भी देखने को मिल जाए। एंड भाई यार ये कोई तो मेरे को ट्रेन के अंदर आके भी मार रहा है भाई लिटरली। ओ भाई नहीं मेरे को कुछ भी बचना नहीं यार, नहीं बच पाया भाई, लिटरली में बहुत ही ज्यादा पावरफुल है भाई मॉन्स्टर मैन भाई, सच में आपसे कितना पावरफुल है। तो आप फाइन बात करते हैं न्यू फार्मूला F1 कार के बारे में। तो गाइस देखो भाई इस बार वाली 20 कोड है ना, उनमें से 100% आप सबको एक कोड फार्मूला F1 कार का देखने को मिलेगा। अब ये भी आप सबके भाई गुड न्यूज़ भाई ध्यान रखना, पक्का आप सबको फार्मूला F1 कार देखने को मिलेगी। पर गाइस डेट अभी फिक्स नहीं है। हां भाई डेट अभी फिक्स नहीं है कब आप सभी को देखने को मिले, पर आ गाइस पूरी चांसेस है आप सभी को अपने गेम के अंदर फार्मूला F1 कार पक्का देखने को मिलेगी, ठीक है। अब ये कंफर्म नहीं है कौन सी भाई डेट को आएगा, यानी कितने दिन बाद आएगी, या फिर गाइस भाई अपने कौन से नंबर की कोड पे आएगी, पर फार्मूला F1 कार आएगी जरूर। और एक और चीज, अगर आप सभी इंफिनिटी हेल्थ कोड भी लगा दो तब भी गाइस ये मॉन्स्टर जो है वो आपकी हेल्थ को कम कर देता है। और ये तो भाई ब्लास्ट ही हो गया, अब मैं वेस्टेड भी हो गया यार। तो गाइस देखा भाई कितना खतरनाक था ये मॉन्स्टर। अगर आप सभी को मॉन्स्टर को ऐड करना है अपने गेम के अंदर तो सिंपली गाइस आप सभी को डिस्क्रिप्शन ओपन करना है, उधर जाकर जो लिंक दिया है मैंने उसको कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद इंटरनेट वाले कोड में आना, जो चीट्स मोड वाला सेक्शन है यानी कि सेकंड वाला, यहाँ जाकर पेस्ट कर देना। पेस्ट करने के बाद टिक पे क्लिक कर देना और इंटरनेट अपना ऑन रखना मोबाइल का। फाइल लोड होने के बाद 3 डायल कर देना, आप सबको अपने गेम के अंदर मॉन्स्टर देखने को मिल जाएगा। और जल्दी गाइस आप सभी को न्यू ट्रैक्टर, न्यू बस और साथ ही साथ में फार्मूला F1 कार और काफी सारे सुपर कार्स के भी कोड देखने को मिल जाएंगे।